इंडियन रेलवे में सबसे खतरनाक जॉब, ये इतनी खतरनाक है कि इसमें एक लापरवाही आपकी जान भी ले सकती है। इंडियन रेलवे में सबसे ज्यादा खतरनाक अगर किसी जॉब को माना जाता है तो वो है ट्रेन कैपलिंग। इसमें किसी व्यक्ति को ट्रेन के सामने खड़े होकर दो ट्रेनों को जोड़ना पड़ता है। कभी कभी ट्रेन की स्पीड ज्यादा होने से कोई बड़ी दुर्घटना भी हो सकती है। दूसरे नंबर पर आती है ट्रैकमैन। इंडियन रेलवे में इनका काम सबसे मुश्किल होता है। इन्हें दिन हो या रात ट्रैक्स की देखभाल करनी पड़ती है। साथ ही खराब ट्रेन की भारी पटरियों को उठाना और बदलने का काम ट्रैकमैन का ही होता है। फिर भी इन्हें 18,000 प्रति महीना सैलरी